हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एसके मैकेनिक में। आज अपने पास एक गाड़ी आई है ए स्टार, मारुति की ए स्टार आती है ना, तो ए स्टार अपने पास गाड़ी आई है और कस्टमर की गाड़ी में प्रॉब्लम आ गई कि गाड़ी चलते चलते बंद हो गई है। चलते चलते बंद हो गई तो मैंने कस्टमर से बात की, भाई आपकी गाड़ी में मिस्टेक क्या आई है ऐसी। तो उन्होंने बताया मुझे कि मेरी गाड़ी चल रही थी अच्छी, कोई दिक्कत नहीं थी, बस एक इंजन में से साउंड आया एकदम, आवाज़ आई मुझे और ऑटोमेटिक मेरी गाड़ी एकदम बंद हो गई रास्ते के अंदर ही। तो फिर मैंने आपको फ़ोन किया, तो फिर मैंने गाड़ी जाके भी देखी है गाड़ी में, तो मुझे लगा कि शायद इसके ऊपर मुझे वीडियो बनानी चाहिए, तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो मेरी वीडियो को आप लास्ट तक देखना और मेरी वीडियो अच्छी लगे आपको तो मेरे चैनल को लाइक करना, कमेंट्स करना और सब्सक्राइब करना, और इसी तरीके की और वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पे डालता रहूँगा। तो चलो वीडियो चालू करते हैं। तो मैं आपको इसके अंदर प्रॉब्लम बताता हूँ, आखिर में प्रॉब्लम आई क्या है। तो सबसे पहले अपन गाड़ी के अंदर चलते हैं। ये ए स्टार है, मारुति की जो ए स्टार है ना, और इसके अंदर मिस्टेक क्या है अपन चेक करते हैं। सबसे पहले अपन चाबी ऑन करते हैं। मैंने चाबी ऑन की तो आप देख सकते हो इसके अंदर ECM की कोई लाइट नहीं आ रही है, आपको दिख रहा होगा, बस ऑयल की लाइट आ रही है और ये देखो ये लाइट आ रही है पावर स्टीयरिंग वाली, बाकी कोई भी लाइट नहीं आ रही है इसके अंदर। एयर ब्रेक की बंद हो जाएगी, ABS की चली गई, हैंड ब्रेक की उतार रखा तो हैंड ब्रेक की चली गई। तो इसको अपन चेक करते हैं भाई ऐसी मिस्टेक क्या हुई। वो बता भी रहा था कि आगे से मैंने बात की जो उनसे कि आगे से मुझे आवाज़ आई थी। तो सबसे पहले इसके ऊपर आगे चेक करते हैं भाई आगे से कौन सी आवाज़ है और इसकी क्या मिस्टेक हुई। तो आप वीडियो तक बने रहे, स्किप मत करना एक भी। आप जरा से भी स्किप करोगे तो आपको पता नहीं चलेगा प्रॉब्लम के बारे में। अली इधर आना, अली को भेज। तो ठीक है, अपन चेक करते हैं इसमें मिस्टेक क्या है। तो मैं एयर फिल्टर मैंने खोल दिया है ये। इधर लाना फ़ोन पास में। इसके अंदर मिस्टेक जो अपने चेक की थी ना गाड़ी, तो मैंने पहले भी चेक कर ली, तो मुझे लगा शायद मुझे इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ इसके अंदर। तो आपके सामने भी कभी ये फेस आ सकती है। इसके अंदर क्या प्रॉब्लम हुई ऐसी, इसके अंदर कोई ऐसी प्रॉब्लम हो गई कि कस्टमर ने क्या लोकल के काम करवाया बाहर से, तो बाहर से क्या सर्विस करवाई थी उन्होंने। तो बाहर से सर्विस करी, तो आप देख सकते हो कोयल की हालत देख सकते हो आप, ये आपके सामने दिख रही होगी। ये मैंने गाड़ी चेक कर ली थी, इसमें मिस्टेक क्या थी। तो कस्टमर ने बाहर सर्विस करी तो क्या हुआ, उसके अंदर एक नंबर का जो प्लग है ना, ये मैंने DTC भी इसकी चेक की थी, DTC भी बता रहा था इसके अंदर P0301 31 बता रहा 301, तो वो भी DTC फर्स्ट सिलेंडर की बता रहा था। तो मैंने उसी टाइम इस गाड़ी को चेक किया, तो इसके अंदर ये देखो आप देख सकते हो कि कोयल टूटी भी निकली थी इसकी, और ये किस कारण टूटी आप देख सकते हो। और ये किस कारण टूटी है, इसके अंदर जो प्लग लग रहा है आप देख सकते हो, एक नंबर प्लग। तो बाहर के काम करवाया ना, तो एक नंबर प्लग को क्या हुआ कि हो सकता है ल्यूज छोड़ दिया, तो या फिर पास टाइट किया लेकिन प्रॉपर टाइट नहीं किया, तो धीरे धीरे खुल गया। कस्टमर से बात की उन्होंने कहा जब मैंने सर्विस करी उसके काफ़ी दिन 1 महीने तक तो अच्छी चली मेरी गाड़ी, फिर एकदम मिसिंग करने लगी, फिर एकदम आवाज़ आई गाड़ी के अंदर, और गाड़ी के अंदर ये दिक्कत आ गई, बंद हो गई थी। तो फिर मैंने चेक की, तो इसके अंदर ये देखो आप देख सकते हो एक नंबर प्लग का बताता हूँ आपको। ये प्लग ढीला था ना, तो ढीला होने के कारण ये प्लग खुल गया होगा, जाहिर सी बात है। ये एक नंबर सिलेंडर का जो प्लग है ना, ये देखो ऑयल भी हो रहा है इसके अंदर। अब ये प्लग की हालत देखो आप, ये प्लग पूरा ख़त्म हो गया, दिख रहा है आपको ये प्लग एक नंबर। तो एक नंबर प्लग तो ये खुल गया होगा, फिर इसके अंदर कंप्रेशर बना होगा, तो कंप्रेशर बन के प्लग अंदर के अंदर ही चला होगा। तो ये देखो इसने कोयल भी तोड़ दी, दिख रहा है आपको, ये कोयल टूट चुकी है इसके अंदर। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके अंदर टप घुमाएंगे। इसकी क्या चूड़ी भी ख़राब हो चुकी है प्लग की, तो इसके अंदर एक बार अपन टप घुमाएंगे, फिर इसके अंदर एक दूसरा प्लग लगाते हैं। और एक कोयल नहीं है मेरे पास, एक कोयल भी नहीं डालूंगा मैं इसके अंदर, प्लग भी नहीं डालूंगा और कोयल भी नहीं डालता हूँ। और फिर अपन गाड़ी चेक करते हैं, गाड़ी कंप्लीट हो ही नहीं हुई, क्योंकि हो सकता है इसके अंदर और भी मिस्टेक आ जाए, समझ लो वाल बेंड हो गया, ऐसी कोई XYZ दूसरी प्रॉब्लम। क्योंकि इसके अंदर प्लग के आगे एक पॉइंट आता है, आपको पता होगा, जिससे अपन गैप मिलाते हैं, वो टूट के अंदर ही गिर गया। तो एक बार कंफर्म करते हैं, एक बार सबसे पहले तो प्लग लगाते हैं, कोयल लगाते हैं, फिर स्टार्ट करके देखते हैं अपन गाड़ी होती है। तो आप मेरी वीडियो को लास्ट तक देखना, स्किप मत करना बिल्कुल ही। जब प्लग ला तीन ही और ले आया प्लग आपको, ये तीनों प्लग ले आया मैं, इसकी चूड़ियाँ भी बना दी अपन ने, एक बार टप घुमा दिया मैंने। तो ये तीनों प्लग में ओरिजिनल अपने पास ये डालता हूँ, मारुति सुजुकी के है, ओरिजिनल NGK के प्लग है। नए प्लग भी अगर डाल रहे हो ना, तो ये नहीं खोखे से निकाल के डाल दो, नए प्लग को भी एक बार चेक करो इनके पॉइंट सही है कि नहीं है। क्यों अपन क्या करते हैं कई बार के नए प्लग होते हैं, अपन ने निकालते और देख के नहीं डाल देते कि नए प्लग में नहीं हो सकता है, चलो माल जहाँ से आया वहाँ पे भी इफेक्ट आ सकता है। तो प्लग को भी एक बार चेक करो, ये ल्यूज है कि नहीं, ये भी चेक करो, फिर प्लग लगाओ। ये एक नंबर एकदम सही जा रहा है, मतलब इसकी चूड़ी एकदम सही हो गई है,
ये दूसरा नंबर है। एक बार एक नंबर अपन टाइट करके देख लेते हैं, स्लिप तो नहीं है कहीं। कंप्लीट है। एक नंबर टाइट कर दिया, एक नंबर इसी में दिक्कत थी ना, तो इसके अंदर टब भी घुमा दिया अपन ने और एकदम कंप्लीट है, फुल टाइट भी कर दिया अपन ने। और एक नंबर कोयल भी मैं नहीं डाल रहा हूँ इसके अंदर, एक नंबर कोयल है। ये अपन ने एक नंबर, तीनों तो प्लग नहीं डाल दिया अपन ने, और एक नंबर कोयल जो डैमेज थी ना, ये डैमेज पड़ी हुई है, ये भी अपन ने एक नंबर कोयल भी नहीं डाल दी है। ठीक है, तीनों कंप्लीट हो गए। एक बार स्टार्ट कर गाड़ी देगा अली, स्टार्ट कर। हाँ स्टार्ट कर, हाँ एक बार और कर। शायद रुक गया। इसमें ईशम की लाइट भी नहीं आ रही है ना, तो हो सकता है इसकी वजह से क्या होगा, ये कोयल जो डैमेज हुई ना अपनी, तो इसकी वजह से हो सकता है इसका इग्निशन वाला फ्यूज उड़ गया होगा, तो इसका ईशम की लाइट भी नहीं आ रही, उसमें जाहिर सी बात है प्लग के अंदर करंट भी नहीं आ रहा होगा, क्योंकि ये डैमेज हुई है। तो आपस में मिल गया, देखो तार जितने भी हैं तो दिख रहा है आपको, तार वार मिल गए होंगे आपस में, तो इसका फ्यूज उड़ गया होगा बाहर। इसका इग्निशन का फ्यूज बाहर नहीं आता है। स्टार गाड़ी की बता रहा हूँ, मारुति की। मैं अंदर देखते हैं इसका फ्यूज है। ये ईशम की लाइट का आ रही है इसके अंदर, है ना, तो इसका फ्यूज आएगा इग्निशन का। इसके अंदर देखते हैं अपन, यहाँ पे कवर लगता है, डब्बी निकालते हैं। ये डब्बी है, ये दिख रहा है, देख 15 नंबर का इग्निशन कोयल, मीटर के पास में इग्निशन कोयल वाला, ये वाला, ये वाला। ये अपन चेक करते हैं इसका फ्यूज, है ना। जब फ्यूज निकालने का ला कपलर, अपन ने फ्यूज लगा दिया। इसके अंदर फ्यूज जुड़ा हुआ था, इग्निशन कोयल का जो फ्यूज था ना, वो फ्यूज जुड़ा हुआ था। इसके अंदर आप देख सकते हो लाइट आ गई है, दिख रही है आपको। पहले ईशम की और ताले वाली लाइट जो है ना, एम्बुलाइजर वाली लाइट कुछ भी नहीं आ रही थी। अब अली तू सेलेब लेना, मैं बाहर जाता हूँ, फिर तू गाड़ी स्टार्ट करना, ठीक है। एक बार चाबी ऑन ऑफ कर बस। हाँ ऑफ, हाँ ऑन कर। हाँ नोटल है गाड़ी, देख एक बार। हाँ स्टार्ट कर, गाड़ी स्टार्ट कर, ठीक है। ये अपनी गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसके अंदर आपके अंदर मैंने आपको पूरी वीडियो बताई, आप पूरी वीडियो अच्छे से देखना, और आपको अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट्स करना। हो सकता है मेरे बोलने में कुछ ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन बोलने में मत जाना, क्योंकि इंसान वीडियो बनाता तो बोलते टाइम कुछ भी हो सकता है, लेकिन काम के अंदर देखना। आपके अंदर प्रॉब्लम जो आई ना, यही प्रॉब्लम है। तो उसके अंदर DTC आती है, 1 सिलेंडर की DTC आती है P0308, जो DTC बता रहा हूँ, DTC कोड बता रहा हूँ मैं। तो अपन ने ये चेक किया था सबसे पहले। तो आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इसकी वजह से फ्यूज भी उड़ गया था, इसके जो ख़राब हुआ था ना, इसकी वजह से अपना फ्यूज भी उड़ गया था इग्निशन कोयल का। रेस दे एक बार, गाड़ी की रेस दे। हाँ रेस दे, कोई मिसिंग नहीं है गाड़ी के अंदर, मतलब। हाँ दे रेस दे, दे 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 और दे, बस। मतलब इसके वाल में कोई डैमेज नहीं है, वाल भी एकदम कंप्लीट है। क्योंकि हो सकता है, मुझे लगा था, डाउटफुल हुआ था कि शायद वाल के अंदर कोई मिस्टेक आ जाए, तो वाल के अंदर भी कोई मिस्टेक नहीं है। एक नंबर कोयल भी नहीं डाल दी, तीनों प्लग नहीं डाल दिया। इसको अपन चला के देखते हैं, चलाने के ऊपर अगर गाड़ी कंप्लीट है तो अपन कस्टमर को गाड़ी दे सकते हैं। तो ठीक है, अपन इसकी फिटिंग कर देते हैं और कस्टमर को भी एक बार गाड़ी की ट्रायल करा देते हैं। तो आप इसी तरीके की और वीडियो मेरे देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करना मेरे चैनल को, मैं और वीडियो डालता रहूँगा यूट्यूब चैनल के ऊपर। ठीक है अली, गाड़ी फिटिंग करते हैं। ठीक है, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।